हाँ पता है सैकड़ों बाप की एक इकलौती औलाद से बात कर रहा हूँ। साले तुच्छे बाजारू मोहल्ले के गुच्छे। अबे साले एक नंबर के भिखारी, बासी तरकारी, गोड़ की बीमारी है। अबे इतनी गोलियां मारूंगा कि आत्मा भी कंफ्यूज हो जाएगी किधर से निकलूं। मुझे मेरा पैसा नहीं मिला ना तो मैं तेरे को फाड़ दूंगा, बीच के बीचों बीच गाड़ दूंगा। हाँ अबे तू आता है कि मैं आऊं? अरे हो ही जाए फाइनल। अब बोल। आ गया मैं इंस्पेक्टर दंडे।